एक होता है वेट कफ, एक होता है ड्राई कफ, और एक और होता है उसे बोलते हैं वूपिंग कफ। यह एक तरह का रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है। यह बैक्टीरिया की वजह से होता है, जिसको हम लोग बोटेला पर्टूसिस बोलते हैं। और वूपिंग कफ का दूसरा नाम ही है पर्टूसिस, बैक्टीरिया की वजह से। यह ज़्यादातर बच्चों में होता है और इसके सिम्टम्स 7 से 10 दिन के बाद अपीयर होने लगते हैं। ये इसके सिम्टम्स हो सकते हैं जैसे कि रनी नोज, नेजल कंजेशन, और वाटरी आइज और रेड आइज हो सकता है, वोमिटिंग, कफ, फीवर, ये सारे सिम्टम्स है। वूपिंग कफ थोड़ा कॉन्टेजियस होता है, मतलब थोड़ा ज़्यादा डेंजरस होता है वेट कफ और ड्राई कफ के मुकाबले।